उमरकोट रिपोर्ट उल्फत फिदा हुसैन हैदरी। उमरकोट शहर में नौजवान मजदूर तामीराती करते हुए दूसरी मंजिल से गिरकर जा बहक हो गया। मेघवार मोहल्ला में 22 साला नौजवान घर की तामीर के दौरान दूसरी मंजिल पर शटरिंग का काम करते हुए गिर गया। नौजवान राजेश कुमार लकड़ी की शटरिंग लगाते हुए पांव फिसलने के बायस जमीन पर गिरकर मौके पर जा बहक हो गया। डॉक्टर ने नौजवान की मौत की तस्दीक कर दी और नौजवान की मौत की इतला मिलते ही घर में कोहराम मच गया। उमरकोट शहर में नौजवान मजदूर तामीराती करते हुए दूसरी मंजिल से गिरकर जा बहक हो गया। मेघवार मोहल्ला में 22 साला नौजवान घर की तामीर के दौरान दूसरी मंजिल पर शटरिंग का काम करते हुए गिर गया। नौजवान राजेश कुमार लकड़ी की शटरिंग लगाते हुए पांव फिसलने के बायस जमीन पर गिरकर मौके पर जा बहक हो गया। डॉक्टर ने नौजवान की मौत की तस्दीक कर दी और नौजवान की मौत की इतला मिलते ही घर में कोहराम मच गया।